स्वागत है आपका हमारे MM हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो जिस प्रोडक्ट की आज हम बात करने वाले हैं वो होने वाला डाबर हनी टच कफ सिरप। तो बात कर लेते हैं इसके कंपनी की। तो ये डाबर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और देखा जाए तो इसकी MRP आपको लगभग 115 से लेकर 120 रुपये के आपको आसपास मिल जाएगी। बात कर लेते हैं इसके इस्तेमाल की। तो जैसे खांसी होना, सूखी खांसी होना, ऐसी समस्याओं के साथ साथ आप इसको 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच ले सकते हैं। बात कर लीजिए बच्चों की, तो बच्चे भी 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को ले सकते हैं। इसी तरह की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।